बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ब्रीजिंग के अकॉर्डिंग कि किसी भी कॉयल को आप किस तरीके से रिपेयर कर सकते हैं, किस तरीके से उस पर टाँका लगा सकते हैं। अगर आप गौर से देखेंगे, इस वक्त मैं रिपेयरिंग कर रहा हूँ। ये इंडोर यूनिट का इंटरनल कॉयल है जो स्प्लिट यूनिट के अंदर से निकलता है। जो प्रोफेशनल काम करते हैं उनको तो मालूम होगा कि ये इस तरीके से दिखता है, लेकिन जो न्यू है तो उनके लिए देखें ये थोड़ा सा अजीब होगा कि ये इनसाइडली इस तरीके से दिखता है। अगर रिपेयरिंग की बात करें तो रिपेयरिंग करने के लिए देखें, सबसे पहले आपको जिन चीज़ों का ख्याल रखना पड़ता है कि जिस पाइप पर आप टाँका लगाने वाले हों, आपको ये पहले देखना होता है कि वो पाइप का गेज क्या है। क्योंकि अगर उसके गेज के अकॉर्डिंग आप बत्ती को रखेंगे तो ये आपके लिए मुनासिब होगा। क्योंकि अगर आप गौर करेंगे, इस वक्त मैं देखें ब्रीजिंग कर रहा हूँ, टॉर्च को देखें मैंने थोड़ा सा लाइट रखा है, टॉर्च को पाइपों के अकॉर्डिंग यूज़ कर रहा हूँ। यानी कि जब कभी आपको ब्रीजिंग करनी होगी, आप पाइप के अकॉर्डिंग ही उसकी टॉर्च की जो लैंप है उसको उस तरीके से कम और ज़्यादा करते रहेंगे। आप अगर गौर करें तो ब्लू लैंप जो आपको नज़र आ रहा है, ब्लू कलर का एक शेड जो मेरी टॉर्च में नज़र आ रहा है, आप देखें मैंने तकरीबन उसको दूर ही रखा है, वो पाइप के करीब में नहीं कर रहा। अगर पाइप के करीब आप उसको स्प्लिट यूनिट के पाइपों के करीब करके टाँका लगाएंगे तो ये पाइप फ़ौरन से लीक हो जाएगा और बड़ा हॉल हो जाएगा इसके अंदर, और लीक होके ज़्यादा गैप बन जाएगा, फिर आपको यू बेंड लगाना पड़ेगा। लेकिन अगर आप गौर करें तो टॉर्च की जो श्वाएँ होती है, उस श्वाएँ की देखें स्पेस मैंने कितना रखा है, तकरीबन 2 से 3 इंची के फासले पे रखा है, और उसकी श्वाएँ की मदद से मैं इस पे ब्रीजिंग कर रहा हूँ। आप देखें, गौर से देखें इस चीज़ को कि ब्रीजिंग करने के लिए देखें कितनी सफाई से मैं उसको ब्रीजिंग कर रहा हूँ कि ना तो मेरी ब्रीजिंग के अंदर जो मैं कॉपर का माल उस पे लगा रहा हूँ, ना वो ज़्यादातर दाना बन रहा है, ना मोटा बन रहा है। मैं बिल्कुल पाइप की जो एक अपनी एक शेप बना हुआ है, पाइप के शेप के ऊपर ही उसको लगा रहा हूँ। तो लगाने का तरीका यही है कि पाइप को पहले आप अच्छी तरीके से गर्म करें। ये कॉपर के पाइप बहुत ज़्यादा नाजुक है इस इंडोर यूनिट के, तो मैंने टॉर्च को थोड़ा सा लो रखा है, और उसके हिसाब से भी आप देखें कि कितनी तेज़ी से ये आग की तरह गर्म हो जाता है, रेडनेस उसमें कितनी शो हो जाती है। तो यही तरीका है पाइप को टाँका लगाने का। जब कभी आप इस तरीके के काम करें, आप पाइप को बारीकी से देखें, और अगर लीकेज को आपको मालूम करना है तो जब आप इन पाइपों को साफ़ करेंगे तो गौर से देखें, इन पाइपों के ऊपर एक बारीक किस्म के हॉल बने हुए। मैं आपको हॉल दिखा देता हूँ। तो देखें इस तरीके से नज़र आते हैं, बहुत बारीक और ये हॉल हैं, और यही गैस लीकेज का सबब बनते हैं जिसकी वजह से लीकेज हो जाती है। तो इस वक्त मैं यही कर रहा हूँ, ये जितने बारीक होल है ये पूरे पाइपों पे आए हुए हैं, तो मैं इनको ऊपर से एक तरीके से कवर्ड कर रहा हूँ। और जब कभी आप इस तरीके से कवर्ड करें तो जब आप बिल्कुल फाइनली इसको टेस्ट कर चुके हों, प्रेशर दे के चेक कर चुके हों, तो इसके बाद एक लेकर आता है, वो लेकर इसके ऊपर लाजमी आप चढ़ा दें। क्योंकि लेकर से ये होता है कि काफ़ी हद तक वो प्रोटेक्शन करता है, सेकेंडली उसको ख़राब होने में रोकता है। ठीक है, तो आप वो काम लाजमी करें। रिपेयरिंग का देखें सबसे आसान तरीका यही है, इसको इसी तरीके से रिपेयर करें। टॉर्च को आप अपने दूर करें, टॉर्च की शुआएं से हो सके तो इसको टाँके लगाने की कोशिश करें। अगर ब्लू लैम्प जो आपको नज़र आ रही है, आप उसको बिल्कुल जूम करके उसको टाँके लगाने की कोशिश करेंगे तो यहाँ पर ये पाइप फट जाएगा और पाइप लीकेज ज़्यादा हो जाएगा, फिर आपको यू बेंड लगाना पड़ेगा और ये एयर कंडीशन ख़राब होगा। तो ज़्यादा बेहतर यही है कि आप टॉर्च को बिल्कुल शुआएं इसकी दूर करें और इसको प्रॉपर तरीके से टाँके लगाएं। डिफरेंट किस्म के पाइपिंग आती है, गेज उसके साइज़ के छोटे बड़े आते रहते हैं, तो आपको हमेशा उसके हिसाब से ही टाँका लगाना पड़ेगा। टॉर्च को कम ज़्यादा उसके हिसाब से आपको करना पड़ेगा। ये देखें मैं आपको दिखा रहा हूँ, बहुत आसान है, मुश्किल नहीं है। आप सिर्फ टॉर्च को, अगर आप जैसे न्यू हैं तो आप टॉर्च को कम ही यूज़ करें, बिल्कुल लाइटली प्रेशर उसका रखें ताकि आप टाँके आसानी से लगा सकें, तो आपका काम इजी हो जाएगा। अब देखें जिस तरीके से मैंने इसको एडजस्ट किया है, हमेशा आप जब भी टाँके लगाएं तो इसको इस तरीके से स्टैंड करके लगाएं, क्योंकि अगर आप इसको बिल्कुल ले डाउन करेंगे, लेटा के टाँके लगाएंगे, तो देखें माल आप जो इसमें गिराएंगे जब, तो ब्रीजिंग प्रॉपर तरीके से नहीं हो पाएगी। तो इस वक्त देखें मैंने इसको बिल्कुल स्टैंड रखा है, और जब मैं इसको ब्रीजिंग करता हूँ तो बिल्कुल प्रॉपर तरीके से देखें माल एक पाइप के शेप में ही लगता है। तो कभी भी आप टाँके लगाएं तो आप इस चीज़ का ख्याल करें कि कॉयल को आप इसी तरीके से एडजस्ट करें जिस तरीके से मैंने इस वक्त एडजस्ट किया हुआ है, और अब मैं इस पर रिपेयरिंग कर रहा हूँ। देखें तमाम टाँके इस वक्त लग चुके हैं, और अगर आप पाइपों को गौर से देखेंगे
तो एक भी टाँका मेरा ऐसा नहीं है कि जिसकी वजह से आप ये समझ सकें कि ये पाइप तरीके से टाँका नहीं लगा इस पर या ये लीकेज हो सकता है। लेकिन 100% मेक श्योर मैं भी नहीं हूँ कि कौन से टाँके में कौन सा माल किस हद तक लगा है। लेकिन आप गौर से करें तो कितनी सफाई से मैंने टाँका लगाया हूँ, लेकिन पॉसिबिलिटी है कि ये लगने के बाद भी कोई माइनर लीक इसमें हो। तो उसको चेक करने के लिए आप जब इस तरीके से रिपेयरिंग कर लें, तो इसके बाद अगर आपके पास टप है तो टप से ही इसको चेक करें। अगर टप नहीं है तो आप अगर लिक्विड आपके पास है तो लिक्विड की मदद से, जो बर्तन धोने का लिक्विड होता है वो भी झाग काफ़ी बनाता है, तो उससे भी आप इसको लीकेज चेक कर सकते हैं। तो मेरे पास तो टप है, तो टप में मैं इसको चेक करूँगा कि लीकेज है कि नहीं है, और अगर लीक होगा तो बड़ा बारीकी से वो शो हो जाएगा। तो वो भी मैं आपको करके दिखाता हूँ कि किस तरीके से आपको चेक करना है। तो मैं अभी इसको प्रेशर डाल देता हूँ। प्रेशर डालने के बाद मैं इसको टप पे फिर इंशाल्लाह डिप करूँगा। जैसे ही डिप होगा, अगर कहीं से भी माइनर लीक होगा तो वो फिर शो कर देगा। तो टप की तरफ चलता हूँ और आप लोगों को वहाँ पर मैं मज़ीद जो है इसके बारे में मैं गाइड करता हूँ। ये देखें, इस पे मैंने 400 psi प्रेशर डाल दिया, और अब देखें मैं इसको डिप कर रहा हूँ पानी के अंदर। इस तरीके का टप अगर आपके पास नहीं है तो आप बनवा लें, बहुत आसानी होती है लीकेज चेक करने में, तो सेटिस्फाई हो जाएंगे आप भी काम से। अब देखें जैसे ही मैं इसको डिप करता हूँ, आप गौर से अगर कोशिश करेंगे देखने की तो देखें इतना बारीक लीक है कि प्रॉपर तरीके से नज़र नहीं आ रहा, लेकिन मुझे क्लियर दिख रहा है। मैं थोड़ा सा आपको देखें साइन दे देता हूँ यहाँ पर ताकि आपको नज़र आ जाए। ये देखें इस तरफ आप अगर फोकस करेंगे तो ये लीकेज है, बिल्कुल देखें वाज़े नज़र आ रहा है, बड़ा बारीक लीक है। तो इतना देखें सफाई से मैंने टाँके लगाए, इसके बावजूद भी लीक है। तो अगर आप इस तरीके का टप रखेंगे तो जब कभी आप ब्रीजिंग करेंगे, इस तरीके की रिपेयरिंग करेंगे, देखें जहाँ पर आप ज़्यादा तादाद में टाँके लगाते हैं तो वहाँ पर बारीक लीकेज रह जाता है। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक लाजमी कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि अपलोडेड वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलता रहे और आप मेरी वीडियोज़ से फ़ायदा उठाते रहें। शुक्रिया।